ਸ਼੍ਰੀਕਾਲ ਰੰਗਲਾ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸਿਮਰਨ ਕੌਰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਹੈ ਬੁਲੇਟਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦਿਆਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਸੁਰਖੀਆਂ ਤੇ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਗਵਰਨਰ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਬਹਿਬਲ ਕਲਾ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦੇ ਮੁੱਖ ਗਵਾਹ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਕੀਤੀ ਗਈ ਚਰਚਾ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਪੀਲ ਪੁਲਵਾਮਾ ਅਟੈਕ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਟੋ ਚਾਲਕ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਆਟੋ ਤੇ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾ ਕੇ ਸਵਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਕਰਵਾਇਆ ਮੁਫ਼ਤ ਸਫ਼ਰ ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਵਿਖੇ ਬਰਾਤ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਡੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦੀ ਹੋਈ ਛਿੱਤਰ ਪਰੇਡ ਭੰਨ ਦਿੱਤੀ ਲਾੜੇ ਦੀ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਲੀ ਕਾਰ ਡੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਲਗਾਏ ਕੁੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਨਾਪਾਕ ਹਰਕਤਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਆਪਣਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਸਹਿਮ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਪਠਾਨਕੋਟ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚੀ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ ਅਨਿਲ ਦਾਰਾ ਨੂੰ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਣਨ ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗੱਲਬਾਤ ਪਠਾਨਕੋਟ ਵਿੱਚ ਸਿਲੰਡਰ ਦੀਆਂ ਵਧਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਤੋਂ ਤੰਗ ਹੋ ਕੇ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਲਗਾਏ ਨਾਰੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਸਿਲੰਡਰ ਰੱਖ ਕੇ ਕੀਤਾ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਆਈ ਫੇਰ ਸੁਰਖੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ASI ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਰੰਗੇ ਹੱਥੀ ਕੀਤਾ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ASI ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ 10,000 ਰੁਪਏ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਰੰਗੇ ਹੱਥੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਾਬੂ ਅਣਪਛਾਤੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਬਟਾਲਾ ਦੀ ਡਾਇਮੰਡ ਕਲੋਨੀ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਚੋਰੀ ਕੰਧ ਟੱਪ ਕੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਹੋਇਆ ਸੀ ਦਾਖਲ ਚੋਰ ਔਰਤ ਕੋਲੋਂ ਸੋਨੇ ਦੇ ਗਹਿਣੇ ਲੈ ਕੇ ਹੋਇਆ ਫਰਾਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਗਵਰਨਰ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ ਇਸੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹਿਬਲ ਕਲਾਂ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦੇ ਗਵਾਹ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਮੌਤ ਲਈ ਉਸ ਦੀ ਪਤਨੀ ਦੇ ਬਿਆਨਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਬਚਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਜਲਦੀ ਸਖ਼ਤੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਫਿਰ ਵੀ ਪੀੜਤ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਹਾਈਕੋਰਟ ਜਾਣਗੇ ਗਾਂਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਜੋ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਇੱਕ ਮਿੰਨੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਕੌਮ ਨੂੰ ਸਟਰੈਂਥ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਤੋੜਿਆ ਜਾਏ ਆਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਅੱਜ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਹੁੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੀ ਉਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਪਰ ਉਦੋਂ ਸਰਦਾਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਵਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਕੱਟੀਆਂ ਪਰ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਬਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਗਾਂਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈ ਲਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਮਕਸਦ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਹਰਿਆਣਾ ਕਮੇਟੀ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦਿਓ ਫਿਰ ਮਾਝੇ ਦੀ ਅਲੱਗ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾ ਦਿਓ ਫਿਰ ਦੁਆਬੇ ਦੀ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦਿਓ ਅਤੇ ਮਾਲਵੇ ਦੀ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦਿਓ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੁਣ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਹੁਣ ਹੁਕਮ ਆਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜੋ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੋ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਸੂਬਾ SGPC ਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਐਕਟ ਰਾਹੀਂ ਬਣੀ ਹੈ ਆਹ ਸੈਂਟਰਲ ਲਿਸਟ ਹੈ ਇੰਟਰਸਟੇਟ ਬਾਡੀ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਕੋਈ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਸਟੇਟ ਕੋ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਇੱਕ ਐਕਟ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾਲੇ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਦੋਂ ਨਹਿਰੂ ਮਾਸਟਰ ਤਾਰਾ ਸਿੰਘ ਪੈਕਟ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਲੀਅਰ ਗੱਲ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ SGPC ਦੀ ਕੋਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੇਂਜਸ ਤਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜੇ SGPC ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਊਸ ਹੈ 2/3 ਮੈਂਬਰ ਉਹਦੇ ਵੋਟ ਕਰਨ ਤਾਂ ਚੇਂਜ ਹੋਊਗਾ ਪਰ ਹੁਣ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਅਤੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਹੁਕਮ ਆਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਚੇਂਜ ਕਰੋ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਟੇਟਾਂ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਲੀਗਲ ਹੈ ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸੋਚ ਬਾਰੇ ਇਸ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਸੋਚ ਬਾਰੇ ਇਸ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੋ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੈੱਡ ਆਫ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੋ ਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਹੈ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲਿਆ ਜਾਏ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਆਹ ਵੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਆਹ ਇੱਕ ਸੈਂਟੀਮੈਂਟਸ ਹੈ
एक कम्यूनिटी के सेंटीमेंट्स है आ जी सैकुलर स्टेट है सैकुलर कंट्री है किसी कोई पोलिटिकल अपना जो गांधी परिवार साढ़े सेंटीमेंट सिखा दे जे हर्ट करने की कोशिश करूगी इतने डिस्टर्बेंस होगी इस करके बॉर्डर स्टेट कर होने के नाते असी मैम कैप्टन साहब न कहना चाहना कि जिमें गांधी परिवार ने टैंकों तो पर हमला किया आ दूजा हमला साड़ी कौम ते कर लगे है साड़ी सिख कौम पंजाबी आ हमला बर्दाश्त नहीं करनगे ते श्रोमणी अकाली दल लगातार लड़ाई लड़ूगी अखीर तक लड़ूगी किसी हालत श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी नू तोड़ नहीं इजाजत नहीं देगी सानू कुछ भी सैक्रीफाइस करना पे असी करांगे। दूजा इशू जिहड़ा सी तुसी सारिआं ने देखिआ कि बैबल कला नू किवें कांग्रेस पार्टी ने पंथ दोषियां ने किवें एक माहौल बना के श्रोमणी अकाली दल उत्ते गल पाई असी उदों भी कहा सी कांग्रेस सियासत खेड रही है उन्हां दा दिलों कोई दर्द जो लोग शहीद होए सी उन्हां प्रति नहीं वो तो कल्ली सियासत खेड रहे सी असी जो बैबल कलां दा दुखदाई घटना होई असी केस रजिस्टर किया SSP दे केस रजिस्टर किया लोगों ने केस रजिस्टर किया इंक्वायरी की पर जो सरकार बदली कैप्टन अमरिंदर सिंह मुख्यमंत्री बन गया उदो कुछ होर कहते सी हुण उन्होंने देखा कि हुण सरकार बन गई तो हुण उन्होंने अपना नजरिया ही बदल दिता जेड़े एक मुख गवाह जस्टिस रणजीत सिंह ने उन्होंने कमेटी बनाई सी कमीशन बनाया सी जस्टिस रणजीत सिंह ने कहा सी बैबल कलां दे साबका सरपंच सुरजीत सिंह मेन गवाह है ओनली गवाह है इहनू पूरी प्रोटैक्शन देनी चाहीदी है प्रोटैक्शन की देनी सी सपोर्ट की करनी सी कांग्रेस दे मंत्री कानगढ़ किक्की ढिल्लों उन्हां दा MLA मुख्यमंत्री दा एडवाइजर दोनों ने मिलकर उन्हें इन्ना तंग किया परिवार को तंग किया उन्होंने परचे दिते झूठे परचे दिते घरों बाहर कढ़िया मीटर हटाते सारा कुछ जो कर सकते सी ते बेचारे की जान गई उहदे घरे गोलियां भी चलाईया ते उहदा एक धर्मपत्नी ने बयान दिता कि आज मेरे पति की मौत का कारण किक्की ढिल्लों ते गुरप्रीत कानगढ़ है ते तुसीं जानदे हो कि जे एक परिवार का कोई जी का बयान का मतलब है FIR रजिस्टर होनी चाहिए है पर क्योंकि मुख्यमंत्री का मंत्री है तो वह जो है उन्होंने एडवाइजर है तो जान के पुलिस FIR नहीं रजिस्टर कर रही असी गवर्नर साहब ने कहा कि आ जो बड़ा पंजाब की बहुत वड्डा मेजर इशू है बैबल कलां दा सेंटीमेंट जुड़े है लोग इंसाफ चाहते हैं देखना चाहते हैं कि दोषियों को सज़ा मिले थे सज़ा देने की बजाय पंजाब सरकार मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दोषियों को बचाने लगे है अपने MLA ते मंत्रियों राही सर किया इस करके अज गवर्नर साहब नूं असीं अपील की है कि इमीजिएटली अपने ऑफिसर यूज करके गुरप्रीत कानगढ़ ते गुरप्रीत कानगढ़ तो सरकार चो डिसमिस किया जाए तो दोनों गुरप्रीत कानगढ़ ते किक्की ढिल्लों ते केस रजिस्टर किया जाए तो असी अज आह भी ऐलान करते हैं जे इन्हां ने नहीं किया असी हाई कोर्ट जाके असी कोर्ट के दरवाजे भी खटकावांगे तो अखीर तक जदों तक उस परिवार को इंसाफ नहीं मिलता जिन्होंने उस गवाह को खत्म करने की खत्म किया है उन्होंने जिन्हों तक असी कचहरी नहीं लैके जाते उन्होंने सजा नहीं दवाते श्रोमणी अकाली दल उन्हों की लड़ाई लड़ता रहेगा। असी गवर्नर साहब नूं जो मेमोरेंडम दिते हैं पुलवामा अटैक विच शहीद होए जवानां नूं एक आटो चालक ने वक्रे ढंग नाल श्रद्धांजलि दे के देश भगती दी एक वक्री मिसाल पेश कर दित्ती है ते इस मिसाल दी हर कोई शलाघा कर रहा है। दस दिए कि पठानकोट दे एक आटो चालक ने 14 फरवरी वाले दिन लोगों नूं मुफ्त सफ़र करवा के अपने अंदाज विच पुलवामा अटैक विच शहीद होए जवानां नूं श्रद्धांजलि दित्ती है। आटो चालक दा कहना है कि वह हर साल 14 फरवरी वाले दिन इसे तरह सब सवारियां नूं फ्री सफ़र करवाएगा। उत्थे ही आटो चालक वालों चुके गए इस कदम की सवारियां ने भी बहुत शलाघा की है और थोनों भी रूबरू करवा दें इस आटो चालक नाल जिसने सब नू हैरान कर दिता है। भाई मेरा नाम संदीप कुमार है तो अज के दिन साढ़े जेडे 44 जवान पुलवामा हमले शहीद हुए थे उन्होंने श्रद्धांजलि के तौर पर अज आटो की फ्री सेवा लाई हुई है तो मैं सारे यही मैसेज देना चाहना कि अपने जिहड़े रीति रिवाजों नूं छड्ड के अपने सनातनी धर्म च दुबारा वापस आओ ताकि आने वाली पीढ़ी नूं भी कोई शिक्षा मिले। अज दे युवा जिहड़े है वह वैलेंटाइन डे मना रहे हैं फलाने ढेंगड़े मना रहे हैं पर अपने जिहड़े
असली हीरो है उन्होंने असं भुलते जा रहे हैं उन्होंने याद में मैं सब कुछ कर रहा वा भाई हूँ तो मैं 80 to 90 तक सवार ढो चुका वा हर साल चलेगा जी अज के दिन 14 फरवरी हर साल चलेगा मेरा नाम राकेश कुमार है जी तो मैं कचहरी तो बस स्टैंड जाना सी तो मैं आटो का इंतजार कर रहा जी तो मैं भाई साहब आटो वाले आके मेरे नेड़े खड़े हुए कहते भाई साहब भी अज का दिन जो फ्री है मैं क्या भी वह फ्री क्यों मतलब वो कह रहे कि मेरे वालों अज पुलवामा के शहीदों को श्रद्धांजलि है तो मैं अज सवेर 10 बजे तो लैके 5 बजे तक आटो चला पैसा किसी सवारी को नहीं देना है मैं कहना जी कि जिस तरह इस बंद की सोच हैगी जो सारे इस तरह सोचन गए तो जो सा देश जो अलग दिशा में जाएगा मैं तो इस आटो चालक की बहुत ज़्यादा तारीफ करा कि ये वाकई श्रद्धांजलि जी है बड़ी नवे तरीके की श्रद्धांजलि हैगी है और अज पीढ़ी के युवा जड़े ने इस चीज़ को देख रहे हैं कि भी वाकई शहीदों युवा पीढ़ी जी याद कर रही है और मैं बहुत बहुत इस मुंडे को आशीर्वाद देंगा मैं इन्हें पैसे देने की कोशिश की पर मैंने मना करता कहना मैं मेरी रिक्वेस्ट हैगी हाथ जुड़ के मैं अज के दिन कोई पैसे लवाना आटो से जलालाबाद के एक व्याह समागम में उदो हफड़ा दफड़ी मच गई जदों सिरसा तो बरात लैके आए डेरा प्रेमिया की कुड़ी वालिया ने छित्र परेड कर दी इस दौरान मुंडे वालिया ने कुड़ी वालिया ते यह इल्जाम लगाए ने कि कुड़ी वालिया वालों कुछ शरारती अंसर ने शराब पी के गाली गलोच की है तो उन्होंने बरातियों की कुटमार भी की है खराब करने की वजह गल पे सिर भी पड़ा साडे बरातियां दा मुंडे दा इस तो बाद गड्डी दे शीशे भन्नते ने ठीक है गड्डी दा किसूर जे कुड़ी दा भरा कटिचा ते कुड़ी दा भरा गड्डी तोड़ गड्डी दा शीशा तोड़ सकदा ए कदी नहीं हो सकदा ब्लेम लाई जांदे ने भी कुड़ी दे भरा ने जुंडे पड़िचे ने कुड़ी दे भरा ते कोई भी जुंडे नहीं पड़िचे ठीक है इशारा सर झूठ बोली जांदे ने जी तुसी कित्थों आए सी असी सरसे राणियां तो जी राणियां तो आए ते इहनां दे शराब पीती सी कुड़ी वालिआं दे कुड़ी वालिआं दे मुंडे ने शराब पीती सी साडा बंदा सारा वैष्णो जिहनूं मर्जी चेक करवा लो तुसी जी प्रेमी हो तुसी बिल्कुल प्रेमी है जी असी प्रेमी हो तुसी हां जी 100% प्रेमी है जी अच्छा इहनां दे दारू पीती सी बिल्कुल जी ब्रेक तो बाद एक और फिर तुहाडा सारयां दा स्वागत करदी हां खबरां दे इस बुलेटिन विच। पाकिस्तान दीआं नापाक हरकतां लगातार जारी ने। दस दईए कि पाकिस्तान ने पुंछ जिले के शाहपुर इलाके विच गोलाबारी कीती है जिस विच पाकिस्तान ने मस्जिद नूं अपना निशाना बना लिया। इस गोलाबारी विच कुछ लोगों के जख्मी होने का खदशा भी जताया जा रहा है। उत्थे जेकर गल करिए भारतीय सेना की तो भारतीय सेना ने भी जवाबी कार्रवाई की है। फिलहाल इस गोलाबारी कारण इलाके के लोग काफ़ी सहमे हुए ने। हम बात करने वाला हूं मैं इधर हो रही है गोलाबारी हो रही है बहुत पाकिस्तान की तरफ से तो शाहपुर में बहुत जख्मी हुए हैं लोग तो मस्जिद के ऊपर भी लगाया गोला एक मकान के ऊपर लगाया तो यहां से भी तो जवाबी कार्रवाई हो रही है लेकिन उधर से बहुत हो रही है फायरिंग बहुत फायरिंग हो रही है सर तो किस तरह बहुत अफरा तफरी है तो कोई गाड़ी नहीं चल रही है कोई लोग आना जाना जो है नहीं कर रहे हैं।
हाल ही विच पुंछ दी पुलिस वल्लों सर्च ऑपरेशन किया गया जिस विच पुलिस ने वख-वख ठिकाणियां ते हथियार बरामद किए। पुलिस का कहना है कि यह हथियार 2-3 साल पुराने ने ते हुण तफ्तीश करे ते ही पता लगेगा कि यह हथियार आखिर आए कित्थों। एसओजी पुंछ और 39 RR जो है वो शामिल थी। ये सर्च ऑपरेशन जो है वो जनरल एरिया कुनैया टॉप, मगनार टॉप और खनेतर टॉप एरियाज में था। ड्यूरिंग सर्च ऑपरेशन हमें एक केव जो है वो उसको जब सर्च किया तो उसमें से हमें जो आर्म्स की जो रिकवरी हुई है उसमें एक AK-74 है, उसके साथ एक मैगज़ीन है, एक पिस्टल है, उसके साथ भी एक मैगज़ीन है और ये जो सामान है वो वहाँ पे डंप किया हुआ था। देखने से लगता है कि ये कोई 2-3 साल पुराना है और जो इसमें FIR है वो पुलिस स्टेशन पुंछ में लॉज की गई है। कैबिनेट मंत्री अरुणा चौधरी वालों पठानकोट का निजी दौरा किया गया जिथे वह अनिल दारा के घर पहुंचे तो उन्होंने चेयरमैन बनने से मुबारकबाद भी दी। इस दौरान अरुणा चौधरी ने पत्रकारों से गलबात करते हुए पंजाब के होर काफ़ी मुद्दों पर भी अपने विचार पेश किए। दिल्ली विधानसभा चोणों में आप की जित से उन्होंने कहा कि दिल्ली को पंजाब नाल कंपेयर नहीं किया जा सकता क्योंकि जिहड़ी आप पंजाब विच खुद ही 3-4 ग्रुपों में वंडी हुई है वह खुद ही आपस में मिल के नहीं बैठ रहे। इस दौरान उन्होंने खजाना खाली होने पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी। इतने ही उन्होंने महिलावां की सुरक्षा बारे पूछे गए सवालों पर जवाब दिता कि महिलावां लई सखी सेंटर 25 जिलों में खोलिया गया तो जेकर कोई भी औरत घरेलू हिंसा या फिर उसका कोई विवाह का झगड़ा है तो वह सखी सेंटर के किसी भी ऑफिशियल नाल कॉन्टैक्ट करके मदद ले सकती है। अज मैं अनिल दारा जी के प्लानिंग बोर्ड के चेयरमैन बनने इन्हां दे निवास स्थान पर उन्होंने मुबारकबाद दे रही हाँ और मैं ये समझती हाँ कि पंजाब सरकार ने एक जिम्मेदारी उन्होंने दिती है और इस विश्वास के नाल कि वो अपना काम जरा बखूबी निभाएंगे क्योंकि वर्करा की कई बार छोटिया छोटिया गल्लां होंदिया ने कुछ या सरकार दी कुछ स्कीमां ने जिन्हां दे बारे च लोग आम लोगों को पता नहीं हुंदा क्योंकि MLAs जिहड़े उस इलाके दे होण उन्हां नूं अपने भी काम काफ़ी हुंदे ने बट जिस तरह प्लानिंग बोर्ड के चेयरमैन है या ग्रीवेंसिस कमेटी के जो नुमाइंदे असी बनाने सरकार बनाती है वो सिर्फ इस करके बनाती है ताकि वर्करा दे नाल उन्हां दा डायरेक्ट लिंक होवे और उन्हां दी जिहड़ियां पब्लिक ग्रीवेंसिस ने या उत्थों दीआं जिहड़ियां स्कीमां ने जिहड़ा काम होना चाहते ने उहदे बारे दे विच उन्हां नूं ग्रासरूट लैवल तो जिहड़ी जानकारी है वो उन्हां नूं मिले और वो सरकार दे नाल राबता करके उस काम नूं सिरे चढ़ाउण। अच्छा मैडम पंजाब सरकार की जेकर गल करिए जी एमरजेंसी सेवावान ने अपने सिविल हस्पताल के पेड कर दी गई ने जो कि पहले फ्री के मिलदियां सीगियां हूँ जेकर पहले तो एक ऑर्डर भी जारी किया गया सीगा कि जेकर कोई बंदा किसी की मदद करता तो उन्होंने कोई पुछगिछ नहीं की जाएगी हूँ तो उल्टा यह होएगा कि जे किसी की कोई मदद करता तो पहले वो को सिविल हस्पताल पैसे भरवाए जाने बाद बंद का इलाज शुरू होगा कि करें दोबारे। देखो ये पूरी जी स्कीम है ये बारे तो मैं हेल्थ मिनिस्टर साहब ज़्यादा अच्छी तरह जवाब दे सकेंगे कि उन्होंने ये सिस्टम किवें चलता है। हाँ मेरा सिर्फ इन्ना मुद्दा है कि जड़ा जड़े लोगों हरासमेंट नहीं होनी चाहिए कि उन्होंने अगर असं फ्री सेवावान दे रहे हैं वो बारे पैसे क्यों जमा कराए जाए पहले इलाज हो बाद जे पंजाब सरकार तो फ्री कर रही है सारा कुछ ईवन डायलिसिस भी उन्होंने फ्री कर दिता सो इस करके मैं नहीं समझती भी कितने कुछ मेरे ख्याल कोई गैप हैगा कम्यूनीकेशन गैप है और मैं जरूर ये बारे पता करके मैं हेल्थ मिनिस्टर साहब न कॉन्टैक्ट करके उन्होंने जरूर स्नेहा पहुँचा दूंगी कि इतने इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है ये बारे वो स्टैप कुछ लै सकते हैं। दूसरा पुलवामा अटैक के लड़का शहीद होया डिस्ट्रिक्ट गुरदासपुर का वो भरा हजे तक ना तो नौकरी मिली है तो ना ही जो ना तो शहीद का डेट बनया जबकि सरकार ने उस वे दावे काफ़ी किए थे पर हजे तक होया कुछ। देखो इस तरह कि सरकार ने जो प्रोमिस किया वो हमेशा पूरा करेगी इन्ना मैं जरूर कह सकती हाँ। मेरे अपने दीनानगर के मनिंदर सिंह नाम का लड़का शहीद होया से पुलवामा अटैक च अज मैं स्पैशली चंडीगढ़ तो उदी बरसी दे उत्ते शामिल होने वास्ते आई हाँ और उदे नाल सरकार ने वादा किया कि उदे ब्रदर जिहड़ा CRPF च विच सीगा और असाम दे विच वो तैनात सी पंजाब पुलिस के अबजॉर्ब किया जाए ये फैमिली की डिमांड सी और मैं ये दसते बड़ी खुशी है कि मेरी कल भी DGP साहब नाल मीटिंग हुई है कल मैं चीफ मिनिस्टर साहब नाल भी मिली हाँ और उन्होंने जो मैं गल दसी तो उन्होंने
मतलब एक ऑलरेडी चल तो रहा सी प्रोसेस, लेकिन उन्होंने मैं स्पीड अप करना चाहती सी। कल जदों मिली हाँ तो मैं ये दसते बड़ी खुशी है कि कल वो फाइल दे उत्ते साइन हो गए ने और एक दो दिन ऑर्डर मिल जाएंगे। उन्होंने पंजाब पुलिस एज कॉन्स्टेबल भर्ती कर दिता। बाकी उन्होंने डिमांड से कि उन्होंने स्कूल का ना जड़ा आ शहर के स्कूल का ना जितों पढ़िया मनिंदर सिंह ना शहीद मनिंदर सिंह के नाँ का होना चाहिए। वो भी मैं उन्होंने कहा कि पहले कि मैं डॉक्यूमेंट सारे कागज़ दे दो ताकि ये भी जड़े काम ने भी पूरे हो सकन। मेरा जो गुरदासपुर का शहीद जिदा तुसी जिदा जिक्र तुसी कर रहे हो उदे बारे च मैनू नॉलेज नहीं है। देखो इस तरह कि हर इलाके का अपने अपने मुद्दे हैं, ठीक है कि कुछ कॉमन प्रोग्राम कोई कॉमन मुद्दे हो सकते हैं, लेकिन तुसी दिल्ली नू पंजाब दे नाल कंपेयर नहीं कर सकते। उहदा कारण यह है कि ठीक है जो जनता का फतवा है वो तो मंजूर कर लेना चाहिए, उन्हें चीज़ नू मनने मननी है मैं इस गल नू, लेकिन जिहड़ी आप पंजाब दे विच है वो आप ही तीन चार ग्रुपां च बटी हुई है, वह आप ही नहीं एक दूजे नाल मिल के बैठते। सो ये बारे च अज तो दो साल बाद की होएगा इस वेले कहना है तो बड़ा मुश्किल है कि उस वे हालात की होंगे। मैडम पंजाब का खजाना जो लगातार हवाला दिता जा रहा कि खाली है खाली है खाली है, ठीक है जी, हूँ जो तक सुन आया कि सरकार वालों सरकारी जड़ियाँ प्रॉपर्टियां ने उन्होंने बेच के जरा विकास कार्य करवाने की कोई योजना बनाई जा रही है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। ये पता नहीं क्यों मैं नहीं लगता है कि ये मुद्दा क्यों मीडिया के इन्ना कर रहा, कोई सरकार की प्रॉपर्टी नहीं बेची जा रही। हाँ जरा डिवेलपमेंट के काम ने वह जरूर शुरू हो रहे हैं, क्योंकि अगले जो दो साल ने पंजाब सरकार विकास के काम करवाएगी ताकि 2022 के जोड़े इलैक्शन ने अपनी परफॉर्मेंस भी दिखानी है कि सरकार ने यह काम किया विकास के काम और बहुत तेजी के डिवेलपमेंट के काम जड़े ने शुरू हो रहे हैं। दिल्ली विधानसभा मैं समझती हूँ कि नवजोत सिंह सिद्धू ने सवाल पूछो तो ज्यादा अच्छा रहेगा। महिलाओं को लेकर क्या किया जा रहा है सरकार की ओर से, क्योंकि आए दिन कोई ना कोई हादसा जो है वो होता रहता है, उनकी सुरक्षा के लिए क्या कर रही है? उनकी सुरक्षा के लिए हमारी सरकार ने अभी पिछले दिनों मुख्यमंत्री जी ने PCRs जो हैं 5 महिलाओं के लिए, महिलाएं ही उसमें हैं जो डिब्यूट की गई हैं, उन्होंने लॉन्च की हैं कि कोई भी महिला अपने आप को असुरक्षित महसूस ना करे, क्योंकि हमारी सरकार का ये पहला काम है कि हम महिलाओं को सुरक्षा जो है वो दें। तो उन्होंने एक सिंबॉलिक किया है कि महिलाएं जो हैं वो अपने आप को असुरक्षित महसूस ना करें, और ये उनकी हेल्प के लिए हैं, उनको एस्कॉर्ट करके अगर कहीं लेट हो गई हैं तो वो PCR उनको वहाँ तक पहुँचाएगी, उनका हेल्प नंबर भी है। बाकी दूसरा वन स्टॉप सेंटर जिसको सखी सेंटर भी कहा जाता है, ये हमने हमारे मेरे डिपार्टमेंट ने ये 25 ज़िलों में ये काम शुरू किया कि अगर कोई महिला घरेलू हिंसा की शिकार है या उसके किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है, मैट्रिमोनियल उसकी अगर परिवार में कोई मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट है, तो वो उस सखी सेंटर में किसी भी ऑफिशियल को कॉन्टैक्ट करके वहाँ जा सकती है और 5-6 दिन तक वहाँ बच्चों के समेत रह सकती है। उसको वहाँ फ्री में मेडिकल एड और लीगल एड जो है वो मुफ्त में दी जाएगी। ये अभी हमने सभी पंजाब के सभी ज़िलों में ये प्रोग्राम जो है ये शुरू हो गया है, और जैसे जैसे हम लोग सतर्क हैं कि अगर कोई भी ऐसा महिलाओं के लिए जो काम होगा, अभी हमें 7 मार्च पे हम बहुत बड़ी एक इवेंट ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं सिर्फ महिलाओं को ये सिंबॉलिक एक दिखाने के लिए कि महिलाएं जो रात को भी कहीं भी जा सके, उनको ये असुरक्षा की भावना उनमें नहीं आनी चाहिए। हुण अगली खबर है पठानकोट तो, जिथे कि औरतों ने सिलेंडर दीआं वधदीआं कीमतों तो दुखी होकर घरां दे बाहर सिलेंडर रख के रोस प्रदर्शन किया। इस दौरान औरतों ने मोदी सरकार खिलाफ जम के नारेबाजी भी की। उन्होंने कहा कि आम जनता तो महंगाई का बोझ घट किया जाए। आओ दिखाते तुहानू भी रोस प्रदर्शन दीआं इह तस्वीरां। प्रदर्शन असीं कर रहे हैं जे गैस सिलेंडर एकदम 150 रुपया बढ़ाया है, उसनू लैके हर एक औरत दे मन दे विच रोस है और गुस्सा है कि यह एकदम जिहड़ा औरतों नूं तंग करन वाला काम है। बड़ी देर तो शुरू होया था, कभी प्याज महंगे है, कभी करियाना महंगा है, कभी कुछ महंगा है। औरतां जिहड़ियां है ये सब तो पहलों वोट पाउण निकलदियां वो दुखी हो चुकियां, हुण ज्यों असीं गलियां चों निकलदे हां कहिंदे जी असीं परेशान बहुत हां। असीं खुद परेशान हाँ, असीं भी तो वही सिलेंडर 150 रुपया महंगा ही खरीदना। सो साडा काम है बहुत देर तो वर्करां कांग्रेस दे वर्करां दा इह काम हुंदा कि आम जनता दी जिहड़ी आवाज़ है ਉੱਪਰ ਤੱਕ ਚੁੱਕੇ। ਸੋ ਜੀ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਲਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ
लच्छेदार गल्लां बहुत करते हैं, वह लच्छेदार गल्लां च एक गल सी कि हमने अभी के बजट में मीडियम तबके को बहुत कुछ दिया। पहली सौगात मिल गई है, दूसरी सौगात केड़ी आने वाली है वो पता नहीं। या तो दुध महंगा होएगा, दुध भी हो चुकिया महंगा, तेल भी महंगा हो गया खाने वाला, हुण होर केड़ी चीज़ है, है ना। हुण ये है मोदी सरकार, सब्जियां पहले ही महंगियां चलिया आ रही, असं ये नहीं गिना पे पा रहे हैं कि केड़ी चीज़ साढ़े को सस्ती है औरतों को, जी हूँ जी है आदमी की जी इंसान की जान है वो सस्ती लग रही है दुनिया च, और सब चीज़ा महंगी। महंगाई सिलंडरां दे, सिलंडर बहुत महंगे हो चुके हैं, गरीब जनता नहीं लै सकती, ठीक है। इन्होंने बोलिया ही कि अं हर चीज़ मतलब सस्ती करांगे, सरकार ने बोलिया ही अं हर चीज़ सस्ती करांगे, लेकिन कुछ भी सस्ता नहीं होया, सब महंगा तो महंगा ही हो रहा है। तो फिर अगे आने वाली वोट नहीं मिलेंगे, किसी ने वोट नहीं पाने, तो यह है भी अं अंगीठियां छड़ के अं चुल्हे आ गए, तो चुल्हे बालते पे हाँ, तो सानू चाहिए सस्तियां चीज़ा, कुछ भी मतलब सस्ता नहीं होया। कहिंदे आ वादे करदे ने, पर वादा कोई भी पूरा नहीं किया, इन्होंने कुछ भी वादा नहीं पूरा किया। अज महंगाई और कल और, बस महंगाई तो महंगाई बधाई जाते पे ने बस। तो फिर एदा मतलब अं वोट नहीं पावांगे, कोई भी वोट नहीं पावांगे, बस प्याज बेचिया, दालां हर चीज़ महंगाई, तो आटा ही वह 270 रुपये की गुत्थी, आम जी हल्का आटा वह भी 270 रुपये की गुत्थी इस टाइम देंदे पे ने। अं मंग करते पे भी सारी चीज़ा भी सस्ती हो, सिलंडर सस्ते हो, हर चीज़ जी औरत चाहिए ना बरतनी है वह सस्ती हो। पंजाब पुलिस हुण एक बार फिर अपने कारनामिया करके सुरखियों में आ ही गई है। दस दिए कि विजिलेंस विभाग ने ASI हरजिंदर सिंह 10,000 रुपए लेंदे हुए रंगे हथी काबू किया है। दरअसल पिंड मटवा के रहने वाले सरबजीत सिंह ने किसी झगड़े कारण 181 से कंप्लेट की, इस कंप्लेट न रफा दफा करने ASI ने 20,000 रुपए की मांग की, जिस तो बाद 10,000 रुपए से सौदा तय हो गया। इस सब तो बाद पीड़ित व्यक्ति ने विजिलेंस विभाग को शिकायत की, जिस तो बाद विजिलेंस विभाग ने ASI नू रंगे हथी 10,000 रुपए लेंदे हुए काबू कर ले। सर थोड़ा जिहा अपने पिंड थोड़ा झगड़ा हो गया है कि ना, वो सर उरे विच जी सर मैं 181 दे डाल एक पाई ही एप्लीकेशन, उरे विच सर जिहड़ा ही मुड़के मैनू तंग परेशान कर रहा पिया, मुड़के ये मैनू कहिंदा भी मैं वो रफा दफा जे केस करवाउणा वा, तो 20,000 रुपये मेरे को मंगता है सर। मैं वो ये पैर ला के 10,000 से गल मुकी, ये फिर कह लगे भी 5,000 एसर तो मुख्तियार सिंह ने रखना वा, तो 5,000 मैं लैना वा। अज फिर कल फिर मैं विजिलेंस वाले को इतने एप्लीकेशन दी, इन्होंने कहा ठीक है जी तुम जो गुनाहगार है तो वह फिर दोषी पाया जाएगा सर। फिर 20,000 तो जी 10,000 तो गल मुकी, अज फिर इन्हू मैं 10,000 मैंने दीनानगर सद्या है ना। उस तो बाद फिर इन्हें मैंने कहा भी मैं कचहरी हाँ, कचहरी आ जा, मैं चेक कचहरी गया। उस तो बाद सर फिर इन्हें मैंने डाले फार्म के सामने सद्या, फिर सर उत्थे जिन गड्डी च बैठा ही हरे रंग की जिन गड्डी, इन्हें फिर मेरे को 10,000 रुपया लिया। पहला मुख्तियार सिंह ने SHO ना ब्रह्मपुर वाले ने इन्हें गड्डी च बह के गल की, उन्हें कहा 5,000 मेरा, 5,000 तू रख ला। उदो मैंने 10,000 फड़ाया मैंने रंगे हाथी, फिर विजिलेंस वाले ने उत्ते फड़ लिया। ASI का नाम है जी हरजिंदर सिंह। बटाला दी डायमंड कॉलोनी विच उस समय सनसनी फैल गई जदों एक चोर ने कंध टप के चोरी दी वारदात नूं अंजाम दे दिता। पुलिस मुताबिक चोर औरत कोलों सोने दे गहने लैके फरार हो गया। फिलहाल पुलिस वालों CCTV फुटेज खंगाली जा रही है, ते दोषी दी भाल भी जारी है। शाम ने इनफॉर्मेशन मिली है कि किरण मल्होत्रा पत्नी साहिल मल्होत्रा वासी हाउस नंबर 26 न्यू डायमंड कलोनी दे विच अपने घर मौजूद सी कि कोई अणपछाता व्यक्ति है जो गेट टप के इन्हां दे अंदर आया वा, तो उन्हें आके कोई इन्हां को पैसे की डिमांड की आ, और इन्हां दसण दे अनुसार इन्हां सोने दियां छापां ही तो होर कन्नां दियां वालियां वो ला के लै गया वा। पुलिस पार्टी आई मौके पर, तो अगली तफ्तीश जो आप कर रहे हैं इन्हों बयान लिख रहे हैं, ठीक है। CCTV फुटेज जिधर नूं भज्जा वा वह भी खंगाले जा रहे हैं, और राहगीर बंदे जिन्हें भी उन्होंने पुछगिछ की जा रही है, तो जल्द तो जल्द ट्रेस करके दोषी जिहड़े सलाखां दे पिछे रखांगे। खबरां दे इस बुलेटिन विच बस इन्ना ही, जांदे जांदे एक बार फिर नज़र मार लैंदे आ अज दीआं मुख सुरखियां ते। सुखबीर बादल ने गवर्नर नाल कीती मुलाकात, बहबल कला गोलीकांड दे मुख गवाह सुरजीत सिंह दी मौत दे मुद्दे ते कीती गई चर्चा। सुरजीत सिंह दी मौत दे दोषियों खिलाफ सख्त कार्रवाई करन दी कीती गई अपील।
पुलवामा अटैक विच शहीद होए जवानां नूं आटो चालक ने दित्ती श्रद्धांजलि। आटो ते पोस्टर लगा के सवारियां नूं करवाया मुफ्त सफर। जलालाबाद विखे बरात लैके गए डेरा प्रेमियों की हुई छित्र परेड, भन दित्ती लाड़े की फुल्लां वाली कार। डेरा प्रेमियों ने लगाए कुड़ी वालियां ते इल्जाम। पाकिस्तान दी नापाक हरकतां लगातार जारी, मस्जिद नूं बनाया अपना निशाना, लोकां विच सहम दा माहौल। पठानकोट विखे पहुंची कैबिनेट मंत्री अरुणा चौधरी, अनिल दारा नूं चेयरमैन बनन ते दित्ती गई मुबारकबाद। अरुणा चौधरी ने पंजाब दे अलग अलग मुद्दियां ते भी कीती गलबात। पठानकोट विच सिलेंडर दीआं वाधियां कीमतां तों तंग होके महिलावां ने कीता रोस प्रदर्शन। औरतां ने मोदी सरकार मुर्दाबाद दे लगाए नारे, घर दे बाहर सिलेंडर रख के कीता रोस प्रदर्शन। पंजाब पुलिस आई फेर सुरखियां दे विच, विजिलेंस विभाग ने ASI नूं रिश्वत लैंदे होए रंगे हत्थी कीता गिरफ्तार। ASI हरजिंदर सिंह नूं 10,000 रुपए लैंदे होए रंगे हत्थी कीता गया काबू। अणपछाते व्यक्ति ने बटाला दी डायमंड कलोनी विच कीती चोरी, कंध टप के घर अंदर होया सी दाखल। चोर औरत कोलों सोने के गहने लैके होया फरार, पुलिस ने मामले की जांच कीती शुरू। खबरां दे इस बुलेटिन विच बस इना ही। मैनूं सिमरन कौर नूं दिओ इजाजत ते देखदे रहो रंगला टीवी। सत श्री अकाल।